إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعادا الأولى وابن غلبون طاهر بقصر جميع الباب قال وقولا وعن كلهم بالمد ما قبل ساكن وعند سكون الوقف وجهان أصلا ومد له عند الفواتح مشبعا وفي عين الوجهان والطول فضلا وفي نحو طه القصر إذ ليث ساكن وما في ألف اذ ليس ساكن بسم الله الرحمن الرحیم. محترم طلباء اکرام، امید ہے آپ خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. آج جو ہمارا سبق ہے وہ حرز الامانی ووجہ تہانی المعروف الشاطبیہ کا شعر نمبر 175 ہے. 175ویں شعر کے اندر علامہ شاطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں وعادان الاولى وابن غلبون طاہر، اور عادان الاولى اور ابن غلبون طاہر بقصر جميع الباب قال وقولا، تمام باب میں جو ہے وہ قصر کے ساتھ پڑھتے ہیں، قائل ہوا اور منسوب کیا. اب عادن الاولى کہہ کے جو ہے نا، یہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے مستثنیات کی بحث جو ہے وہ شروع ہوئی ہے کہ کون سے کلمات جو ہیں وہ مد کی مقدار سے مستثنا ہیں، ان کو خارج کیا ہے. تو یہاں پہ عادن الاولى بھی ہے. تو یہاں پہ جو ہے وہ سورہ نجم میں ذکر ہوا لفظ عادن کی قید سے الآخرت والاولا اور سیرت الاولا اس سے کیا ہو گئے، خارج ہو گئے، کیونکہ یہ مواقع مد بدل اور تثلیث سے مستثنا نہیں ہیں. فرماتے ہیں شارح کے سورہ نجم میں استثناء کی وجہ یہ ہے، استثناء آخر کیوں کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ امام ورش رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس میں جو ہیں وہ عادن الاولا کو نقل حرکت کے ساتھ کیا کرتے ہیں، پڑھتے ہیں. نقل حرکت کیسے کرتے ہیں کہ عادن کی تنوین کا جو لام ہے، لام تعریف میں ادغام ہوا ہے، پھر حمزہ کی حرکت نقل کر کے ما قبل یعنی لام کو دے گی، یعنی اس طرح پڑھا جائے گا عادل لولا، عادل لولا، ٹھیک ہے، حمزہ کی حرکت کو نقل کر دیا نا. تو جب عادل لولا، اب آپ سوچیں گے کہ وہ کون سے حمزے کی نقل حرکت نقل کی ہے، تو الاولا میں جو او کی حمزہ کی حرکت ہے نا وہ لام کو دی گئی، ٹھیک ہے. تو لولا ہو گیا تنوین کی وجہ سے، حرکت یہاں گویا حرکت لازمہ ہو گئی، ٹھیک ہے. عادل لولا، اس طرح گویا کلمہ میں حمزہ ظاہرا یہ مقدر کسی طرح بھی باقی نہیں رہا، ٹھیک ہے. آگے کہتے ہیں امام ورش رحمۃ اللہ تعالی اس میں ایک دوسری وجہ بھی پڑھتے ہیں کہ عادن پر وقف کرتے ہیں، عادا پڑھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد الاولا سے جب ابتدا کرتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں، الولا یا صرف لولا کیا کرتے ہیں، پڑھ کر ابتدا کرتے ہیں، الولا یا لولا. وعاد الاولا، ٹھیک ہے، سوری کہتے ہیں وعاد، وعاد پر وقف کرتے ہیں، وعاد الولا یا لولا، ٹھیک ہے. تو اس طرح پڑھتے ہیں. اس کی تفصیل آگے باب و نقل حرکت کے اندر آ جائے گی. یہاں صرف اس قدر بتلانا مقصود ہے کہ کلمہ اختلافی ہونے کی وجہ سے دو مذہب آ گئے ہیں، ٹھیک ہے. کلمہ اختلافی ہے نا، تو دو مذہب آ گئے، ٹھیک ہے. پہلا مذہب کیا ہے، عادل لولا، اور دوسرا مذہب کیا آ گیا، عادہ پر وقف کر کے الولا یا لولا کیا کرنا ہے، پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. لولا بالمد پڑھا جائے، گویا عارض کا اعتبار نہیں کیا گیا. دوسرا یہ کہ ترک مد کیا جائے اور عارض کا اعتبار کر لیا جائے. دو ہی وجہ ہے اس میں کہ، ٹھیک ہے، کہ عارض کا اعتبار نہ کیا جائے اور مد پڑھ لی جائے، یا مد کو ترک کر کے عارض کا کیا کر لیا جائے، اعتبار کر لیا جائے. تو لہذا اولا کا حمزہ جو سبب مد تھا چونکہ باقی نہ رہا، لہذا ورش کا مد جو ہے وہ بدل میں مد بدل بھی نہیں ہوا، ٹھیک ہے. آگے فرماتے ہیں کہ امام ابن غلبون، ابن غلبون طاہر حلبی جو امام ابو محمد مکی بن ابی طالب کے استاد ہیں، علامہ دانی کے بھی استاد ہیں، طاہر بن عبد المنعم کے والد ہیں، اور قرات کے باب میں اب امام مانے گئے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ مد بن حمزہ سبق، حمزہ بالسابق، مد بالحمز سابق، حمزہ سابقہ کی جو مد ہے کہ تمام باب میں عام اس سے کہ حمزہ ثابتہ ہو یا مغیرہ، قصر ہی کے قائل ہیں، سب یہاں پہ قصر ہی کرتے ہیں، مدنی کرتے ہیں، اور وہ اس قول کو ورش کی طرف منسوب کرتے ہیں، قالا وقبلا، یعنی اسی طرح قائل ہوا، منسوب کیا ہوا. آگے شیخ دبا فرماتے ہیں کہ یہ صرف قائد ہے، عمل میں اس پر اعتبار نہیں کیا گیا.
आगे शेर नंबर 176 के अंदर अल्लामा शादबी फरमाते हैं, वअन कुल्लिहिम बिल मद्दी मा कब्ल साकिन व इंद सुकून अल वक्फ व जहानी उसीला। अगर जो है वो मद का मा कबल जो है, हरफ मद का मा कबल साकिन होगा तो सब के नजदीक जो है वो मद होगी, और वक्फ यानी साकिन होगा तो वक्फ की वजह से अगर साकिन किया जाए तो वहां पे दो वजहें पड़ी जाएंगी। ठीक है, यानी अब इसकी तफसील क्या है कि वअन कुल्लिहिम बिल मद्दित मा कबल साकिन, उनसे और से उन तमाम से मद के साथ जो कि पहले साकिन और वक्फ के सुकून में दो वजह हैं असल करार दी गई। यानी जो हरफ मद साकिन से पहले वाक़े हो रहा हो उस पर तमाम कुर्राए कलाम के लिए क्या है, मद करेंगे। ठीक है, जो हरफ मद्दा उसका माकबल क्या होगा, मद साकिन से पहले वाक्य हो रहा होगा, हरफ मद्दा साकिन से पहले, तो वहां पे मद करेंगे। जैसे दाबतिन अतुहाजूनी, ठीक है, महया इसकनात पर, कि जिसमें या को साकिन पढ़ा गया है सही व मशहूर मदब की बिना पर, इसमें 6 हरकात, ठीक है, लंबा तूल करेंगे, यानी 3 अलिफात के बराबर होगा, तो इस वक्त है जब मद साकिन लाजम की वजह से हो। अगर वक्फ की वजह से साकिन हो, ठीक है, यानी आर्जी हो, पहला तो यह है कि वो खुद ही साकिन हो, जैसे अतुहाजूनी, ठीक है, ये महया, ठीक है, तो मशहूर मधु। आगे कहते हैं कि अगर वक्फ की वजह से साकिन हो, जैसे अल आलमीन को अल आलमीन, तो इसमें दो वजह हो वजह पड़ी जाएंगी, एक मद तवील यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तूल करेंगे, और दूसरी तवस्सुत। उन्हीं दोनों सूरतों का नादिम ने उस सिला यानी असल करार दिया गया फरमाया। तीसरी वजह जिसको बस बसराहत तो जिक्र नहीं किया गया, अलबत्त उस सिला के मफहूम मुखालिफ से निकलती है, वो कसर है। ठीक है, उस सिला का मतलब ये तीसरी वजह यह कि कसर, पहली वजह क्या है तूल, दूसरी तवस्सुत, और तीसरी क्या है कसर है। बाद शुर्राह ने जो है वो वजहान से मद और कसर को मुराद लिया, फिर मद के अमूम से तवतूल और तवस्सुत को निकाला, और ये जो कौल है वह इंद सुकून वक्फ, लफ्ज़ सुकून से इशारा है कि अगर वक्फ पे रौम किया जाए तो फिर वहां पे कसर ही होगा, वहां पे जो है वो तूल नहीं होगा। शेर नंबर 177 के अंदर अल्लामा शादबी फरमाते हैं, वमुद्द लहू इंद अल्फवातिह मुशबिआ वफी ऐन अलवजहानि वत्तूलु फुद्दिला। अब यहां से इसका तर्जमा पहले समाप्त कर लें कि मद कर उसकी वजह से मैं फवातिह यानी इंद मना में फवातह में फवातह इंद फवातही फवातह में दराज करने वाला, वफी आइन इन वजहानी व तूल फुद्दिला, और आइन दो वजू में तूल फजीला दिया गया। फवातह से मुराद हरूफ मुकत्तआत हैं, यानी साकिन की वजह से हरूफ मुकत्तआत में तमाम कुर्रा इकराम का मजहब है कि वहां पे मद तूल तवील किया जाएगा, जैसे ला काफ साद काफ सीन मीम नून। ठीक है, मुदल्ल लहू का मतलब क्या है, यानी मद मदलिस साकिन, यानी साकिन की वजह से वो मद होगी। ठीक है, लाम। तो लेकिन इस किस्म में साकिन असली को अगर कोई हरकत आरिज हो जाए, यानी ये तो मद ये साकिन असली है, लेकिन अगर सुकून आरिज हो जाए, सुकूनी आरजी हो जाए, जैसे सूरह आले इमरान में अलिफ लाम मीम अल्लाह को वसल की हालत में मीम मफतूह और लफ्ज अल्लाह के हमजा वसलिया को हजफ करके पढ़ेंगे, जैसे अलिफ लाम मीम अल्लाह, ठीक है, इस तरह पढ़ेंगे, और बिला तख़सीस तमाम कुर्रा के लिए जायज है, जैसे अलिफ लाम मीम अहसिब अन्नास सूरह अनकबूत के शुरू में खास तौर पर इमाम वर्ष की रवायत में मीम के फतह के साथ पढ़ेंगे, क्योंकि हमजा इस्तेफहामिया का फतह नकल करके मीम को दिया जाएगा। ठीक है, अलिफ लाम मीम इस तरह पढ़ेंगे मीम को फतह के देकर। दोनों जगहों में साकिन असली पर नजर करते हुए मद को बेहतर करार दिया गया है, और हरकत आरजी को पेशे नजर रखते हुए कसर भी क्या है इसमें जायज है। अगर आप तूल के बजाय कसर भी कर लेते हैं तो उसमें कोई हर्ज नहीं। मद साकिन असली पर नजर करते हुए इसको मद को बेहतर करार दिया गया कि इस पर कसर भी कर सकते हैं। आगे वो फी आइन इन वजहान, इसमें दो वजह जो हैं वो पाई जाती हैं, दो वजह आइन में। आइन का मतलब क्या है, यानी दो जगह काफ हा या आइन साद और हा मीम आइन सीन काफ, ये दो जगह, तो एक सूरह मरियम है एक सूरह शूरा है, दो वजह जायज हैं। वजह में से मुराद तवस्सुत और तूल, यानी इनमें तूल को अफजल करार दिया, यानी तवस्सुत भी पढ़ सकते हैं तूल भी कर सकते हैं, लेकिन ये जैसे कैफ है या आइन
इंसान, ये ठीक है। आयन के अंदर आप दो वजह पढ़ सकते हैं, तूल भी और तवसुल, लेकिन तूल क्या है, अफजल है। अक्सर अहल अदा का इसी पर अमल है और तूल को इसलिए फजीलत है कि ये जमा बैन साकिनैन के बाब में, जबकि दूसरा साकिन हरफ असली भी है, तो कयास यही चाहता है कि दूसरे ये कि आयन हरूफ मद्दा की मुजावरत में वाक़ हुआ है, यानी आयन के अंदर जो है वो हरूफ मद की क्या होती है, मुजावरत का मतलब कि ये उसका पड़ोसी होता है, इसलिए। और शुर्रा, एक बात जो शुर्रा हैं वो फरमाते हैं, एक जमात के ख्याल में वजहैन से मुराद तवसुत और कसर है, वो तूल नहीं मुराद लेते, वो कसर मुराद लेते हैं, ठीक है। बहरहाल अलामा इब्न जजरी शाफी ने अपनी किताब नशर और नशर तय्यबत नशर में तूल, तवसुत और कसर तीनों को क्या किया है, जायज़ करार दिया गया। फ़ायदा, हरफ आइन में जो तफसील मजकूर हुई इबन कसीर, इमाम इबन कसीर मक्की की किरात हातैन कसस, सूरह कसस में रब्बना अरिनल्लज़ैन और फुस्सिलत में, ये यही वजह है, ठीक है। जमहूर शुर्रा के कौल पर इन दोनों जगहों में तूल तवसुत होगा, और दूसरे शुर्रा जो हैं वो अल्लामा इब्न जजरी के नज़दीक तूल तवसुत और कसर तीनों को क्या करते हैं, जायज़ करार देते हैं। रहा यह कि हुक्म आइन में है, क्या किरात इबन कसीर पर हातैन और अल्लज़ैन में भी मुशारकतन वही होगा हुक्म, तो साहिब इत्तेहाफ अलबरिया ने इस सवाल का जवाब यूं दिया, फरमाया वफी आइन अलवजहानि वत्तूल अफ़द्दिला की वलिल मक्की, यानी इमाम इब्ने कसीर मक्की के लिए हातैन अल्लज़ैन कदा इजअला, ठीक है, इनको इसने उन्होंने जो है वो इस तरह ही पढ़ा है। और आगे फरमाते हैं, हरफ आइन में दो वजह हैं और तूल को फजीलत दी गई है, ठीक है, तवसुत और तूल, तूल को क्या दिया, फजीलत दी गई है, और अलहातैन और अल्लदैन में मक्की के लिए भी ऐसा ही करो, यानी इसमें भी तूल तवसुत दोनों को क्या किया है, जायज करार दिया गया है। शातबी रहिमहुल्ला जो है वो अगले शेर के अंदर 178वें शेर के अंदर फरमाते हैं, वफी नहवी ताहल कसर इज लैस साकिनुन वमा फी अलिफ मिन हर्फ मद्दी फयुम तला। बड़ा ही आसान सा ये शेर है, इसका मफहूम और तर्जमा समाप्त कर लें। तर्जमा यह है, वफी नहवी ताहल कसर इज लैस साकिनुन, ठीक है, और ताहा में जो है वो सूरह ताहा जो हरूफ मुक़त्तआत हैं इनमें कसर है क्योंकि ये साकिन नहीं है, ठीक है। पीछे तो साकिन असली की बात हो रही थी ना, साकिन असली और साकिन अर्जी की भी बात में बीच में की, हरूफ मुक़त्तआत में तूल अफजल है और तवसुत भी जायज़ है, लेकिन अगर वो सुकून जो है वो ना हो, साकिन ना हो, तो फिर क्या करेंगे, कसर करेंगे। और जो वमा फी अलिफ मिन हरफिन, और हरूफ मद्दा में अलिफ में जो है वो पस वो खींचा जाएगा, यानी वो लंबा किया जाएगा, उसमें जो अगरचे वो मुतहर्रिक है, साकिन नहीं है, लेकिन वो मुतहर्रिक होने की वजह से भी उसमें कसर नहीं बल्कि लंबा किया जाएगा। और ताहा जैसे सनाई हरूफ हरफों में सिर्फ कसर है, सनाई हरफों में सिर्फ क्या है, कसर है, क्योंकि हरूफ मद्दा के बाद यहाँ कोई हरफ साकिन नहीं जिसकी वजह से मद की जाए, इसी तरह हरफ अलिफ में चूंकि कोई हरफ मद ही नहीं तो मद ना होगा। हासिल ये हुआ कि फवाद सूरह जो हरूफ मुक़त्तआत है उनमें चार किस्में बन जाएंगी, एक वो कि जिसमें कोई हर्फ मद नहीं जैसे अलिफ, दूसरा वो कि जिस पर जिसके मद पर सबका इतफाक है जैसे काफ नून साद, तीसरा वो कि जिस पर कसर पर इतफाक है जैसे हाँ और या, चौथा ये कि जो इसमें मुख्तलफ फी है और वो फी और वो हर्फ आइन है। फयूम तला जो है इसका मतलब मतल उनके माना है दराज करना, बोलते हैं मुतलतुल हदीदा इम तलतुहा वमिनहुल मतलु फिद्दीनी, ठीक है। तो ये सब जो है इसमें अब खुलासा कलाम ये निकला कि हरूफ मुक़त्तआत में चार किस्में होंगी, एक वो कि जिसमें कोई हरफ मद नहीं जैसे अलिफ, एक वो जिसके मद पर सबका इतफाक है जैसे काफ नून, तीसरा वो कि जिसमें कसर पर इतफाक है वो क्या है हा या, चौथा वो कि जिसमें मुख्तलफ फी है और वो हरफ आइन है, ठीक है, जिसमें इख्तलाफ है, और इख्तलाफ पिछले जो है वो शेर के अंदर जिक्र कर दिया गया है। उम्मीद है कि ये इन चार अशार का तर्जमा और मफहूम आपको समझ में आ गया होगा, अगर कहीं से समझ ना आया हो तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة